नमामि धन्वन्तरिमादिदेवं सुरासुरैर्वन्दितपादपद्मं लोके जरामृत्युनाशं दातारमीशं विविधौषधीनां शङ्खं चक्रं जलौकां दधतं मृतघटं चारुतोर्भिश्चतुर्भिः सूक्ष्मस्वच्छादिरुद्यं शुकपरिविलसन् मौलिमं भोजनेत्रम् कालाम्बोदोज्ज्वलाङ्गं कटितटविलसत् चारुपीताम्बराढ्यं वन्दे धन्वन्तरिन्तं निखिलगदमिव प्रौढदावाग्निनीलम्। प्रणाम सभी लोगों को। मैं वैद्य अरविंद पाठक पुणे महाराष्ट्र से आप सभी लोग का स्वागत करता हूं। सभी लोगों को कोटि कोटि प्रणाम करता हूं। आज हमारा जो विशेष सत्र है कि लोग स्नोरिंग करते हैं, खराटे लेते हैं, तो उसका आयुर्वेद में किस तरह से चिकित्सा करना चाहिए। तो हम लोग आइए इस पे चर्चा करेंगे। मैं कुछ अपने सर के नोट से आप लोग को कुछ बताऊंगा और जो आप लोग को भी मालूम होगा आप लोग भी अपना अपना कुछ बताइएगा और हमारे सर का भी सुनिए आप लोग। मैं एक मिनट यहाँ पर एक दो लोगों को को होस्ट बना देता हूँ कि अगर मेरा नेटवर्क चला जाए तो आप लोग इसको मैनेज करिएगा। एक मिनट रुक जाए बस, एक मिनट। हाँ, तो हमारे पास पेशेंट ऐसे आते हैं कि उनको रात को ना खराटे बहुत ज्यादा आते हैं, स्नोरिंग बहुत ज्यादा होता है। तो इसमें हम लोग अगर देखेंगे तो कभी कभी पेट में उदर में वात बहुत ज्यादा होता है, उदरगत वात होता है। या कॉन्स्टिपेशन के भी पेशेंट बहुत रहते हैं जिनको पेट साफ नहीं हो रहा है, उनको भी ये स्नोरिंग होता है। और कभी कभी मोटापा बहुत ज्यादा होता है, ओबेसिटी बहुत ज्यादा होता है। कभी कभी क्या होता है कि हाइपर टेंशन की वजह से बीपी बहुत ज्यादा शूटअप कर देता है, एलिवेटेड बीपी की वजह से होता है। और ऐसे बोलते हैं कि प्राणम स्त्रोत की दृष्टि जब होती है तो हृदय पे होती है, और प्राणवायु स्त्रोत का मूल स्थान हृदय बताया तो फिर वहां पे दृष्टि होती है और फिर बीपी बढ़ जाता है। कभी कभी ऑब्स्ट्रक्टिव स्लीप एप्निया ऐसे भी कंडीशन होती है। कभी कभी कॉन्स्टिपेशन रहता है, कभी कभी उदरवात ऐसा कंडीशन रहता है, कभी कभी अम्ल पित्त का इतिहास रहता है। हाइपर एसिडिटी की वजह से भी उनके कंडीशन में भी इंसान खराटे लेता है बहुत ज्यादा। तो दोष अगर देखेंगे तो इसमें वायु और कफ ये दोनों दोष है। धातु देखेंगे तो रस धातु, मांस धातु और मेद धातु इनकी दृष्टि रहती है। स्त्रोतस देखेंगे ना तो इसमें बहुत सारे स्त्रोतस इन्वॉल्व रहते हैं, हमको ध्यान से सब देखना है और समझना है कि इनडायरेक्टली दूसरे स्त्रोतस का भी इन्वॉल्वमेंट रहता है। जैसे कि रसव स्त्रोतस की दृष्टि रहती है, रक्तव स्त्रोतस की दृष्टि रहती है क्योंकि बीपी शूटअप कर रहा है, अन्न का पचन अच्छे से नहीं हो रहा है तो रसव स्त्रोतस, रक्तव स्त्रोतस, मांसव स्त्रोतस, मेदोव स्त्रोतस, मलव स्त्रोतस मतलब पुरुषव स्त्रोतस और स्वेदव स्त्रोतस और आर्तव स्त्रोतस। अगर स्त्रियों में मेंसेस का कुछ प्रॉब्लम है तो उनका आर्तव स्त्रोतस की दृष्टि 100% दिखाई देती है। इसमें हम लोग मल देखेंगे तो शकृत, मूत्र, स्वेद और आर्तव इनका इन्वॉल्वमेंट रहता है। अगर एनाटॉमिकली देखेंगे तो आमाशय, पक्वाशय, गर्भाशय और आर्तव वाहिनियां इनका दृष्टि रहता है। यहाँ पे कुछ ना कुछ रिलेशन रहता है, जरूर मिलता है। अगर हम लोग संबंधित अवयव देखेंगे तो पच्यमानाशय जहाँ पे अन्न पचन हो रहा है, पच्यमानाशय, स्मॉल इंटेस्टाइन, लार्ज इंटेस्टाइन, डिओडिनम, ग्रहणी कला शब्द इन्वॉल्व रहता है। यकृत और प्लीहा इनका भी इन्वॉल्वमेंट रहता है।
तो चिकित्सा लाइन ऑफ ट्रीटमेंट क्या रहता है, लाइन ऑफ थिंकिंग क्या रहता है, थॉट प्रोसेस क्या रहता है इसमें स्नोरिंग के लिए कि येन केन प्रकार जब बहुत ज्यादा चर्बी बढ़ जाती है, फैट्स बढ़ जाता है, या फिर पेट में कोई भाग में वायु जो है वह अटक जाता है, तो वायु, उदर वायु, इसके वजह से ये प्रॉब्लम हो जाती है। तो गुरुकुल पारंपरिक उपचार में क्या करना चाहिए कि आजकल जो सेडेंटरी लाइफस्टाइल है उसमें ये देखना चाहिए कि ओबेसिटी एक कारण होता है, मोटापा एक कारण होता है, हाइपरटेंशन, हाई ब्लड प्रेशर रहता है, फिर डायबिटीज मेलाइटस, मधुमेह, यह भी कारण रहता है, क्योंकि मधुमेह के भी रोगी में जब बहुत ज्यादा क्लेद की संचिति हो जाती है बहुत ज्यादा, तो उनको भी ये प्रॉब्लम होती है। मतलब ये वहां पर भी मधुमेह का, प्रमेह की संप्राप्ति हम देखेंगे तो कहीं ना कहीं मेद धातु, बद्ध और अबद्ध मेद, कफ दोष और सारे जलीय अपने धातु हैं वो सबका दुष्टि रहता है। फिर उसके बाद में स्वेलिंग रहता है बॉडी में स्वेलिंग की वजह से भी इंसान स्नोरिंग करता है। फिर उसके बाद में अगर पाइल्स का तकलीफ है, अर्श व्याधि है, उसकी वजह से भी होता है, या फिर फिस्टुला है, भगंदर है, भगंदर की वजह से भी हो सकता है, या उदरगत वात है उसकी वजह से भी, मतलब ऐसे रोगियों में भी ये स्नोरिंग के हमें सिम्टम्स दिखाई देते हैं। अब क्या है, पेशेंट जो रहते हैं उनको खुद पता नहीं रहता है कि वो सोने के बाद उनको स्नोरिंग हो रहा है, क्योंकि वो लोग सो रहे होते हैं, और लेकिन जो दूसरे लोग रहते हैं साइड में उनको ये तकलीफ झेलना पड़ता है कि उनका मतलब साइड में कोई सो रहा है और वो मतलब फिर नींद डिस्टर्ब होती है। तो इसमें दो स्नोरिंग के दो मेन कारण होते हैं। उसमें कभी कभी क्या होता है कि अगर शुरुआत हुआ है एकदम मतलब एक्यूट स्टेज में स्नोरिंग है, तो 15 दिन या 1 महीना इलाज करेंगे तो पेशेंट को फायदा हो जाता है। कभी कभी क्या होता है कि बहुत ज्यादा हैवी खाना खा लिया, मतलब पचन शक्ति के ज्यादा गुरु आहार का सेवन कर लिया, और जितना एक्सरसाइज चाहिए बॉडी को, अगर वो एक्सरसाइज एडुकेट नहीं मिल रहा है उसकी वजह से भी इंसान बहुत ज्यादा स्नोरिंग करता है। मतलब हैवी फूड खाना और एक्सरसाइज का अभाव होना, ये दो कारण होते हैं। और तो जो लोग स्नोरिंग करते हैं, खराटे लेते हैं बहुत ज्यादा, उन लोगों को रोग मुक्ति के लिए ना क्या करना चाहिए कि शाम का खाना जो है वो जल्दी खा लेना चाहिए, सूर्यास्त के पहले, जो जैन मुनि लोग करते हैं जैन धर्म में कि सूर्यास्त के पहले खा लेना है, और हाफ ही खाना है, भर पेट खाना नहीं खाना है। मतलब आयुर्वेद ऐसा बोलता है त्रिविध कुक्षिया, पेट के 3 भाग करना है, एक भाग अन्न, एक भाग लिक्विड और एक भाग ऐसे खाली रखना है हवा के लिए। तो ये जो है ना, इसको करने से ये जो खराटे लेने का है प्रॉब्लम वो बहुत काफी हद तक कम हो जाता है। खाना खाने के बाद रोज जरूर आधा घंटा तो घूमना जरूरी होता है, तो फिर ये स्नोरिंग का तकलीफ बहुत अच्छा फायदा हो जाता है। उसी तरह से जो रोगों की चिकित्सा रहती है, जैसे कि अगर ओबेसिटी के लिए कुछ इलाज चल रहा है, या हाइपरटेंशन के लिए, बीपी के लिए चल रहा है, या डायबिटीज के लिए कुछ चल रहा है, इंसुलिन डिपेंडेंट हो सकते हैं या नॉन इंसुलिन डिपेंडेंट, या फिर आयुर्वेद की भी कोई दवाई ले रहे हैं, तो वो दवाइयां लेना जरूरी है। जो बॉडी में शोथ हुआ है, स्वेलिंग हुआ है, उसकी जो दवाइयां चल रही है, अर्श की दवाइयां चल रही हैं, भगंदर की दवाई चल रही है, या उदरगत वात की चल रही है, गैस की, गैस ट्रबल का चल रहा है, वो सब, या आर्तवस्त्रोतस मतलब मेंसेस रिलेटेड कोई प्रॉब्लम है, पीसीओडी है, फाइब्रॉइड है, उससे रिलेटेड जो दवाइयां हैं वो जरूर लेना ही लेना है। उसके बाद में मतलब उनको टालना नहीं है। दूसरा क्या है कि अगर ये प्रॉब्लम है, पेट बहुत ज्यादा फूल जा रहा है, बहुत ज्यादा कुछ भी खाने के बाद डिस्टेंशन हो रहा है, तो फिर खाने के बाद अम्ल पित्तांतक वटी, प्रवाल पंचामृत और पंचकुलासव का प्रयोग करने से बहुत अच्छा फायदा होता है। डायबिटिक पेशेंट को आसावरिश नहीं चलता है, मतलब आसावरिश मीठा होता है तो शुगर बढ़ने का चांस रहता है। उसी तरह से अगर पक्वाशय में वायु बहुत ज्यादा बढ़ने की वजह से, पक्वाशयगत वात की वजह से मलावरोध भी है, गैसेस भी है, तो आरोग्यवर्धिनी वटी, गोक्षरादि गुगुल और त्रिफला गुगुल 3-3 गोली सुबह शाम शुंठी के चूर्ण के साथ या शुंठी के फांट के साथ गर्म पानी करना है 1 गिलास, और उसमें शुंठी डालना है, और उसके साथ में आरोग्यवर्धिनी वटी 3-3 गोली सुबह शाम, प्रवाल पंचामृत और त्रिफला गुगुल, मैं फिर से बोलता हूँ, आरोग्यवर्धिनी वटी, गोक्षरादि गुगुल और त्रिफला गुगुल 3-3 गोली शुंठी के चूर्ण के साथ या फांट के साथ लेना है सुबह शाम, और दोनों खाना खाने के बाद अभ्यारिश 4-4 चम्मच लेना है। तो इससे जो पेट में वायु है ना, वह इतना तकलीफ नहीं देता है, और उससे स्नोरिंग में बहुत अच्छा फायदा होता है।
रात में सोते टाइम कपिलादिवटी, 6 गोली या गंधर्व की चूर्ण फॉर्म में लेना तो 1 चम्मच लेना है, तो इससे बहुत अच्छा फायदा होता है। कभी-कभी कृमि का इतिहास रहता है, वर्म्स रहते हैं पेट में और उसकी वजह से स्नोरिंग हो जाता है। मतलब वो पाचन क्रिया को खराब करता है और उसकी वजह से स्नोरिंग होता है। तो कृमि की चिकित्सा करना है, वर्म्स की चिकित्सा। तो कृमिनाशक वटी है, कृमि मुद्गा रस, कृमि कुठार रस, विडंगारिष्ट ये सब का प्रयोग करना है। और ग्रंथों में क्या बताया है, तो अभ्यारिष्ट का प्रयोग करना है, गंधर्व हरितकी का प्रयोग करना है, आरोग्यवर्धिनी वटी का प्रयोग करना है, त्रिफला गुग्गुल, गोक्षुरादि गुग्गुल का प्रयोग करना है। अगर ओबेसिटी बहुत ज्यादा है और फैट्स बहुत ज्यादा एक्स्ट्रा बढ़ गया है, नाक के पास भी बहुत ज्यादा बढ़ गया है फैट्स, तो उसको कम करने के लिए मेदुहर गुग्गुल, फिर उसके बाद नवक गुग्गुल, त्रिउष्णादि लौ, आरोग्यवर्धिनी वटी, चंद्रप्रभा वटी, लेखनीय गण, ये जो भी बताया ना वेट मतलब फैट्स या मेदोपाचक, तो ऐसे जब हम दवाइयां देते हैं ना तो वो फैट्स को कम करता है और फिर स्नोरिंग का प्रॉब्लम में बहुत अच्छा फायदा होता है। उसी तरह से खाने-पीने का, नींद का जो संयम है वो ज़रूर पालना चाहिए। नींद ज़्यादा भी नहीं होना चाहिए, कम भी नहीं होना चाहिए, मिथ्या भी नहीं होना चाहिए। अगर कम सो रहे हैं तो उसकी वजह से फिर बाद में बहुत नींद आएगी और बहुत ज़्यादा हेवी खाना खा के सो जाएँगे। मतलब खाना-पीना इन सब का ज़रूर नियम पालना चाहिए। उसके बाद में सूर्य नमस्कार करना बहुत ज़रूरी होता है। घूमना बहुत ज़रूरी होता है। विशेषतः रात में खाना खाने के बाद घूमना बहुत ज़रूरी होता है, अत्यावश्यक होता है। ऐसा बोला जाता है पेशेंट को बता दिए दीजिए कि आपका आरोग्य आपके हाथ में ही है। अगर आप जितना घर में, बाहर जितना स्वास्थ्य का पालन करेंगे, उतना ही आप स्वस्थ रहेंगे, ऐसा उनको बोल देना है। इसलिए खाने में ऐसा चीज़ देना है सात्विक खाना, जैसे कि लौकी का सब्जी, फिर परवल का सब्जी, फिर तूरी का सब्जी और पुदीना, अदरक, लहसुन का चटनी, हल्का गरम पोषण शुंठी का पानी देना है, ज्वारी का रोटी देना है, भाकरी बोलते हैं, मूँग देना है, ऐसे हल्का खाना देना है और कुपथ्य में कोई भी परिस्थिति में भर पेट नहीं खाना है, फुल नहीं खाना है, ओवर ईटिंग नहीं करना है कभी भी और बिना काल का जब भूख नहीं लगी है तो खाना नहीं खाना है। रात में लेट खाना, लोग क्या करते हैं सुबह 2 बजे खाते हैं, 3 बजे खाते हैं, रात में खाना नहीं खाना है लेट और दिन में सोना नहीं है और कोई भी व्यसन नहीं करना है। मतलब सिगरेट, टोबैको और जो भी है ना व्यसन कोई भी नहीं करना है। रसायन चिकित्सा में एक बार तो ये ठीक हो गया तो अभ्यारिष्ट का प्रयोग करना है, गंधर्व हृदकी का प्रयोग करना है, पंचकुलासा, प्रवाल पंचामृत का प्रयोग करना है। रोज कम से कम 6 सूर्य नमस्कार करना बहुत जरूरी है और पश्चिमोत्तानासन, शवासन और खाना खाने के बाद घूमना बहुत जरूरी है। और हॉस्पिटल में अगर गए और कोई ट्रीटमेंट लेना चाहते हैं इसके लिए, तो करंज तेल का मात्रा बस्ती लें या तिल तेल का मात्रा बस्ती लें, दशमूल का काढ़ा का नींबू बस्ती लें। उसके बाद में टब बाथ लें, जो अवगाहन स्वेद है। फिर जो स्टीम बॉक्स का जो स्वेदन है वो लें। पेट के लिए नाड़ी स्वेद करें, पेट में अगर पेट निकल गया तो उसके लिए ले। फिर कमर में अगर कुछ तकलीफ है तो हॉट वाटर बैग का शेक लें, तो बहुत अच्छा फायदा होता है। इसमें चिकित्सा अगर नया है, नया-नया स्नोरिंग का प्रॉब्लम है तो 1 महीना लगता है और बाकी वेट पे डिपेंड करता है कि कितना वेट है, उसपे कम-ज़्यादा मतलब ज़्यादा भी टाइम लग सकता है। खाना जो है वो एकदम सात्विक और लघु आहार होना चाहिए, हल्का खाना खाना चाहिए और खाने का टाइम है, जब भूख लगे तो खाना होना ही चाहिए, आगे-पीछे नहीं होना चाहिए। सूर्यास्त के पहले खा लेना चाहिए और अदरक और नींबू का पाचक रस जो भी रहे, जो भी खाना हम खा रहे हैं उसमें अदरक और नींबू ज़रूर रहना चाहिए। फिर अभ्यारिष्ट का प्रयोग करना चाहिए, प्रवाल पंचामृत, गंधर्व की त्रिफला गुग्गुल का प्रयोग करना चाहिए। और ये स्नोरिंग क्यों हो रहा है, खर्राटे क्यों आ रहे हैं, उसका मूल कारण देखना बहुत जरूरी है और मूल कारण के पीछे जो और व्याधियां हैं जैसे कि स्थौल्यता है, मोटापा है, हाइपरटेंशन है, डायबिटीज है, फिर उसके बाद में स्वेलिंग है, फिर बवासीर है, अर्श व्याधि है, भगंदर है, फिस्टुला है, उदरगत वात है या इंडाइजेशन का प्रॉब्लम है, जो भी तकलीफ है, गैनेक रिलेटेड जो भी बीमारियां हैं उसको जरूर दूर करना चाहिए। और इसके तरफ ना ऐसा नहीं करना चाहिए कि हमें ध्यान नहीं देना है, ये बहुत ही तकलीफदायक हो सकता है। बहुत सारे ऐसे पेशेंट आते हैं ना जो बहुत ज़्यादा खर्राटे मारते हैं और बाद में उनको स्लीप एपनिया होता है, ऑब्स्ट्रक्टिव स्लीप एपनिया हो जाता है। मतलब उनको साँस ही बंद हो जाती है बहुत ज़्यादा। तो इसको ध्यान में रखना चाहिए और अगर वायु बहुत ज़्यादा बढ़ गया, तो वायु के बढ़ने से अर्धांगवात, पैरालिसिस, हृदरोग या ब्रेन के डिजीज़
एनुरिज्म जो रहता है, ब्रेन के जितने भी आर्टरीज जा रही है, एनुरिज्म, ये सब भी हो सकता है। तो इसको मतलब आगे ना हो कॉम्प्लिकेशन, उसके तरफ जरूर ध्यान देना चाहिए। स्नोरिंग जो है आजकल बहुत ज्यादा बढ़ रहा है, लॉकडाउन के बाद तो बहुत सारे लोगों में स्नोरिंग की समस्या बढ़ रही है, क्योंकि खाना पीना रहन सहन बहुत ज्यादा चेंज हो चुका है। तो मैं अनम्यूट करता हूँ आप लोग को, आप लोग कुछ बोलना चाहेंगे क्या इसके बारे में? एक मिनट में अनम्यूट करता हूँ। जी, डॉक्टर आदित्य सर, आप कुछ बोलना चाहेंगे स्नोरिंग से रिलेटेड? आपका क्या स्टडी है? सर स्नोरिंग में हमने हमने तो ये सब कभी यूज नहीं किया है। बस वही कंटिन्यूस पॉजिटिव एयर वे प्रेशर मतलब मशीन दे देते हैं, बाईपेप की मशीन, रात को जब कोराटे होते हैं और वो थोड़ा सा एक जैसे जीप पीछे ना गिरे तो उसको वो होल्ड करने की वो रहती है, छोटा सा। तो सर ये औषधियाँ तो मतलब ये इस तरीके से वेट लॉस करना और मल को हटाना, ये मेदो पाचक जैसे आपने बताया, मेदो गूगल, नवा गूगल, सी चंद्रप्रभा, और सर ये सब मेरे लिए मतलब मैंने यूज नहीं किया सर। नहीं वो ठीक है, लेकिन आप लोग कैसे सोचते हैं कि क्यों होता है स्नोरिंग, वो बताइए, आपको क्या सर लगता स्नोरिंग में सर स्लीप स्टडी करते हैं आजकल, तो स्लीप डॉक्टर भी बनाती है, तो वो क्यों देखते हैं जैसे पेशेंट गहरी नींद में जाता है तो क्या होता है उसके साथ। तो अगर जैसे टंग फॉल बैक करती है या जैसे जो अ, जो मांसपेशियां हैं वो रिलैक्स हो जाती हैं जिसके कारण वो रास्ता बंद हो जाता है उसका, तो मतलब तो उसके हिसाब से फिर ये एक कारण तो ये रहता है कॉमन। दूसरा कारण कई बार रहता है कि सर वो बंद नहीं होता है, लेकिन मतलब पेट मतलब ऑब्स्ट्रक्शन होता है नीचे, मतलब पूरा ऐसे फॉल नहीं करता है लेकिन नीचे से ईसोफेगस से वो ऑब्स्ट्रक्शन होता है। तो दो कारण मुझे मालूम है सर। तो वही वेट लॉस का ही है? वो सजेस्ट ठीक करते है। हैं किसी भी तरह, हालांकि वेट लॉस हो नहीं पाता है, पेशेंट को बोलते हैं कि आप तो फिर ऑपरेशन करवाते हैं, कि कई लोग ऑपरेशन से वेट लॉस करते हैं मतलब परमानेंटली टेस्टिंग। वेट लॉस में तो बहुत सारा आजकल चल रहा है, अलग अलग लाइपोसक्शन, फिर बेरेटिक सर्जरी, बहुत सारा जी चल सर, रहा वो बैरियाट्रिक सर्जरी में दो करते हैं सर, एक बेंड मतलब स्टमक को छोटा कर देते हैं, गैस्ट्रिक बेंडिंग इस टाइप से, और फिर नहीं तो फिर वो काट देते हैं, मतलब दो दो ऑपरेशंस रहते हैं सर। तो है। सर जी, जैसे आपने बोला कि ये मेदो पाचक और मेदो दीपन, तो सर जैसे मेदो है गूगल, नव गूगल, चंद्रप्रभावती या चंदन, सर ये सब मेदो पाचक है, हाँ? हाँ मेद धातु पे काम करते हैं ना ये सब। जी जी सर, जी, ठीक है। ठीक है। सर आपने वो आरोग्यवर्धिनी वाला किस लिए बताया था और वो क्या था, एक बार फिर से बता दीजिए। किसने बताया था? मैंने। अभी आप, हाँ अभी आपने बताया ना आरोग्यवर्धिनी और उसके साथ कुछ कुछ, वो किस गोक्षुरादि किस के कुकुल लिए और बताया सर? आवाज गोक्षुरादि कुकुल और त्रिफला कुकुल को शुंठी के, त्रिफला गुगुल, गोक्षुरादि गुगुल, आरोग्यवर्धिनी हाँ, वटी को शुंठी फांट के साथ लेना है। अच्छा ये किस लिए? ये वेट लॉस करता है, और वेट लॉस करता है तो स्नोरिंग में फायदा होता है। अच्छा, पेट फूलने के लिए भी? ओके पेट फूलने में भी काम करता है, पक्वाशयगत वात में भी अच्छा काम करता है। खासकर ओके, मैंने जो बताया वो उदरगत वात के लिए बताया। अच्छा ओके, ये पेट में जो आरोग्य, हवा बहुत ज्यादा बढ़ जाती है इसलिए। जी जी। हाँ तो ये जो अभी आरोग्यवर्धिनी वाला कॉम्बिनेशन, आरोग्यवर्धिनी, गोक्षरादि गुगुल, त्रिफला गुगुल, शुंठी फांट के साथ, ये वेट लॉस के लिए और उदरगत वात दोनों में दे सकते हैं ना? गैसेस, पेट में गैसेस होता है तो मेन हाँ खास हाँ, करके ओके ओके ओके। ये हमारे सर के नोट्स में, और फायदा होता है ऐसा। और यस एक सर, नंबर वाला। हाँ मैम, नलिनी मैम। जी, बताइए बताइए मैम। हाँ सर, नमस्कार। सर ये आपने जो व्याधि बताया, अर्शभगंदर, बीपी, शुगर, पीसीओडी, फाइब्रॉइड, इसके वजह से स्नोरिंग होती है क्या सर? हाँ ये भी कारण होते हैं, ये व्याधियों के वजह से भी स्नोरिंग होता है। मतलब अच्छा। संतर्पण जन्य जितनी भी व्याधियां हैं ना, उनकी वजह जी से सर, भी। जी सर, थैंक ये हमारे सर ने ऐसा पेशेंट्स देखे हैं ना, इसलिए उन्होंने बताया। यू सर। सर वो अदरक के साथ आपने नीम बोला कि नींबू बोला, पाचन के लिए, शुंठी के साथ? वो नींबू बोला, नींबू, लेमन। नींबू, ओके ओके। और क्योंकि जो अम्ल रस रहता है ना नींबू, वो हमेशा दीपन पाचन रहता है,
मतलब भूख भी बढ़ाता है और फिर पचा भी देता है खाना। आपको अगर कभी भूख नहीं लग रही है तो आप नींबू पानी पी लीजिए, तो देखिए इतना भूख लग जाएगी और फिर खाना पच भी जाता है। नींबू पानी पीने, खाना खाने के बाद नींबू पानी पी लिया तो दीपन भी करता है, पाचन भी करता है नींबू। अम्ल रस जो होता है ना, अम्लो दीपनो अग्नि दीप्तिकृत, ऐसे बोला है ना। अच्छा सर, ये नींबू ही जो रहता है जो हर्बो मिनरल्स के साथ मना जी, करते हैं क्या? जो मतलब जैसे कि बोलते हैं खट्टा नहीं अचार खाना तो मना करते हैं। अच्छा नहीं, अचार मना। खट्टा मतलब अचार मना करते हैं जिसमें मिर्ची मसाला रहता है। कटु रस अच्छा मना करते हैं, गरम मसाले मना करते हैं, नींबू नहीं मना करते हैं। और अच्छा खटाई ज्यादा नहीं खाना चाहिए। हम बोलते हैं सब चीज का एक प्रमाण होना चाहिए। मीठा भी कम खाना है, खट्टा भी कम खाना है, नमक भी कम खाना है। लोग क्या करते हैं, खट्टा पसंद है ना तो ज्यादा ज्यादा खाने लगते हैं। अच्छा सर, एक और डाउट था, जैसे जैसे रस औषधीज या काष्ठ औषधीज देते हैं तो इसके साथ जैसे जैसे खट्टी चीजें मना करते हैं, तो सर आंवला ले सकते हैं क्या? जैसे एक्चुअली विटामिन सी, कई लोग विटामिन आंवला सी के जो है इंजेक्शन। ना, आंवला जो है वो, आंवला और अनार ऐसी चीज है कि आप आंवला 10 किलो भी खा लेंगे तो आपको एसिडिटी नहीं होगा। और अनार अच्छा भी खा लेंगे क्योंकि पेट में जैसे मीठा हो जाता है, मधुर विपाकी होता है आंवला भी। अच्छा और सर, रक्त मेरे को पित्त और बताया अम्ल। मेरे को बताया गया था कि हर्बो मिनरल्स के साथ अगर आप खट्टी चीजें खा लो तो बॉडी में रिएक्शंस हो जाते हैं, वो उसका इफेक्ट निकाल देती, कहीं से भी हाँ एक्सक्रीट बराबर करने है का। ना, आप टोमेटो सॉस खाइए। अच्छा अच्छा ठीक है सर। आप जो हम रस लोग कल के साथ टोमेटो सॉस ज्यादा खाइए तो फिर आपको रैशेस आने लगेंगे। और टीक अच्छा एरिया के पेशेंट है आपके पास और आपने कोई रस कल्प दिया उसके लिए, शेखर रस वगैरह, और उसके साथ खटाई बहुत ज्यादा खाया, आमचूर और ये अचार वगैरह खाए तो और रैशेस बढ़ जाते हैं। अच्छा ठीक ज्यादातर खट्टे में टमाटर और ये टोमेटो सॉस, चिल्ली सॉस, ये खट्टा जो विनेगार, ये इसके बारे में बताया। नींबू का खटास है। थोड़ा ही लेना है, बस ज्यादा नहीं। सर्व अच्छा रसा भैसम बल करा, ऐसे बोला है। हम्म, ठीक है सर, मतलब फल ले सकते हैं, ऐसा बल मना वर्धनम नहीं है श्रेष्ठ, फल। मतलब सभी चीज, मतलब हिसाब से सब खाना चाहिए हमारे बॉडी में, सब जाना चाहिए। जैसे वो नींबू आता है, बंगाली वो फल, बंगाली नींबू, मतलब बड़ा से जो सिट्रस फ्रूट्स होते हैं वो सब ले सकते हैं, जी ऐसा कोई उसमें जी लिमिट में? जी सर। जी, लिमिट में सब कुछ अलाउड है। डॉक्टर पूजा, थैंक यू सर। डॉक्टर पूजा मैम, आप कुछ बोलना चाहेंगी? यस सर, गुड इवनिंग सर। हाँ हेलो, बोलिए मैम, पूजा मैम। आई एम हाँ मैम। ऑडिबल सर? हाँ हाँ सर, मेरा, हेलो, हाँ हाँ, ऑडिबल है, बताइए मैम। हाँ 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 जी मैम, सर, बोलिए। हाँ मेरा एक्सपीरियंस में शेयर करना चाहती हूँ हाँ स्नोरिंग में। जो आपने हाँ बताया वो भी है, लेकिन इसके अलावा भी मेरा थोड़ा एक दो मेरे पॉइंट्स है यहाँ पे ना। जैसे हाँ आपने बताया कि मतलब नोज में आजू बाजू में चर्बी बढ़ती है, उसी तरह गले में भी डिपोजिशन ऑफ फैट अगर ज्यादा रहता है ना तो उसमें भी स्नोरिंग का प्रॉप दिखाई देता है। ये फर्स्ट थिंग। सेकंड थिंग, जो लोग बहुत मजे से खूब रिलैक्सेशन लाइफ हाँ जीते हैं, ड्रिंक्स करते हैं, स्मोकिंग करते हैं, वो मैंने देखा है सर। दे आर मतलब कूल माइंडेड रहते हैं, कफ प्रकृति मेनली, और कफ और वात वृद्धि हाँ कर आहार विहार लेते हैं, तो उनमें स्नोरिंग पाया जाता है सर। जैसे बोलते हैं ना कि बाहर कुछ हाँ भी होने दो, हम तो मत सोएंगे, इस टेंडेंसी वाले लोगों में ये प्रॉब्लम ज्यादा दिखाई देती है। और जो लोग जैसे पीठ के बल ज्यादा सोते हैं, हाँ स्लीपिंग ऑन बैक, तो उन लोगों में भी ये प्रॉब्लम मुझे ज्यादा दिखाई दी थी। तो मैंने उनको मतलब एक करवट पे सोने के लिए एडवाइस किया था। और जो ड्रिंक्स वाले थे हाँ उनको उनका लाइफस्टाइल चेंज करके अल्कोहल वो सब कम करने को लिए बोला था। और सर मुझे ना महामृत्यु, ये अपना मृत्युंजय रस टैबलेट भी मैंने इसमें चलाया था, और सुदर्शन का चूर्ण भी चलाया था गोदंती भस्म के साथ, तो काफी अच्छा रिजल्ट मिला। हम्म और साथ में थोड़ा सा पित्तजी रहा तो उसमें शिक्षेखर रस भी दिया था। और सर हाँ। यहाँ पे ना प्रतिमर्श रस से भी अनुतेल का बहुत अच्छा काम किया था सर। अच्छा, और जिन्होंने प्रतिमर्श। प्रतिमर्शन से सिर्फ प्लेन अनुतेल का दिया था मैंने, तो जी वो भी अच्छा रिजल्ट मिला, क्योंकि एनी हाउ हमको भी प्राण वायु और उदान वायु पे ही काम करना था। और मैंने कहीं पढ़ा था कि धूमपान भी कर सकते हैं यहाँ पे, तो वही धूमपान तो बच्चा का देंगे तो वो दैट इज प्रमाथी, तो मुझे, मैंने अभी तक वो ट्राई नहीं किया है सर धूमपान का। आपका कुछ होगा एक्सपीरियंस तो प्लीज बताइए सर। किसका, नस्य का? नहीं, धूमपान, धूमपान सर, प्रायोगिक धूमपान भी बताया था। हाँ लेकिन मैंने यूज नहीं किया है, मैं उसके बारे में नहीं बता पाऊंगा हाँ कि। मैंने भी वो, मुझे लेकिन इसका अच्छा रिजल्ट मिला है सर प्रतिमर्श नस्य का।
क्योंकि इमीडिएट रिलीफ आपने कैसे चाहिए रहता है धूमपान ना कैसे दिया था? पेशेंट को। नहीं, तो वो मुझे देना धूमपान है में सर, मैं क्या आपको ड्रग वही डालते थे? हाँ, धूमपान का मैं यही सोच रही हूँ सर कि उसमें त्रिकटु से ये अपना वचा का ही मैं सोचा है सर। अच्छा त्रिकटु तो बहुत स्ट्रांग हो जाएगा, वचा या शुंठी का। अच्छा। क्योंकि क्या है सर, आपने मतलब पेशेंट को अगर हम ओबेसिटी वाले के पेशेंट को अगर बोलेंगे ना त्रिफलादि गुड़ और मेदोपाचक मैं तो देती हूँ, लेकिन इमीडिएट किसी का वेट रिडक्शन नहीं हो सकता है ना सर, इट विल टेक टाइम। तो उनको भी तो इंस्टेंट जी रिजल्ट चाहिए एज पर आवर आयुर्वेदा। तो अगर ये थोड़ा कॉम्बिनेशन में दिए तो मुझे तो रिजल्ट मिला था सर। जी। यस सर। मैम वो सुदर्शन वाला एक बार बताइए ना, क्या था? ये सुदर्शन। सुदर्शन चूर्ण और गोधन की भस्म मैम। अच्छा अच्छा। हाँ, और पित्तज में थोड़ा सा रहेगा तो फिर आप वहाँ पे सुक्षेकर रस भी दे सकते हैं। और मृत्युंजय रस, मृत्युंजय दिया था ना हाँ आपने टैबलेट? हाँ, मृत्युंजय रस का, हाँ मतलब एक तरह से वो प्राणवायु उदान वायु पे जो काम करते हैं उसी के बारे में सोचना पड़ेगा स्नोरिंग के पेशेंट में। यस मैम, थैंक यू। मैम जो आप धूम्र देते हैं मैम, ये कैसे नारियल के अंदर जलाते हैं, कैसे करते हैं? नहीं सर, मैं तो सिंपल ही करती हूँ। एक इस पे वर्ती आती है सर हम लोगों की, धूम वर्ती। अच्छा अच्छा अच्छा, हाँ जी। वो मिलती है सर बनी बनाई। या ठीक। फिर सिंपल आप ये भी कर सकते हो, जैसे लोबेन का धूम हम लोग चलाते हैं ना ड्यूरिंग आवर जी जी आरती एंड जी पूजा। जी। तो वहां पे बस लोबेन की जगह पे ये वचा चूर्ण डालना है। अच्छा मतलब दैट इज द इजीएस्ट वे, पेशेंट ये ले सकते हैं। बहुत ही मतलब क्रिटिकल वे नहीं करना है पेशेंट को, इजी गोइंग देंगे तो वो भी हैप्पी रहते हैं। ठीक। थैंक यू सर। ठीक है, थैंक यू। डॉक्टर कंचन मैम, आप कैसे देती हैं ट्रीटमेंट? कंचन मैम है क्या? जी सर, प्रणाम सर। आप जो पेशेंट ऐसे घूरते हैं उनके लिए क्या देती हैं? सर ऐसे पेशेंट में मोस्टली मैं आरोग्य वर्धिनी, कांचनार गूगल, वृद्धिवादी का वटी देती हूँ। सर पहले इसे देखा जाता है कि प्रतिशय की वजह से मतलब खराटे ले रहा है, तो उस टाइप से ट्रीटमेंट देती हूँ। जैसे लक्ष्मी विलास है, त्रिभुवन कीर्ति उसके साथ ऐड कर देती हूँ। और फिर देखती हूँ कि जैसे नेजल पॉलिप्स वगैरह की कोई तकलीफ है क्या, तो उसके हिसाब से भी ट्रीटमेंट जाता है सर। यहाँ पे जैसे हम नस्य भी दे सकते हैं, जैसे अनु तेल का नस्य है, षडबिंदु तेल का नस्य है। आप जैसे पॉलिप के लिए नवसादर वाला नस्य बोलते हैं, तो वो भी यहाँ पे ऐड किया जा सकता है। और सर यहाँ पे मैंने बहुत बार देखा है कि जैसे मेदो रोगी होते हैं तो उनमें उनका वेट रिडक्शन भी थोड़ा सा कराना पड़ता है, क्योंकि बहुत बार डबल चीन होने की वजह से भी वो बहुत खराटे लेते हैं। थायराइड का पेशेंट है, उसके हिसाब से वो उसको ट्रीट करना पड़ता है। यहाँ पे बहुत बार भेड़ा चूर्ण त्रिकटु का भी बहुत अच्छा रोल आता है। तो सर यहाँ पे मैंने ऐसे देखा है कि मतलब जो नेक रीजन है वो अगर डबल चिन है तो उन्हें मैं थोड़ा सा मूवमेंट ऑफ नेक्स भी बताती हूँ। और अनुलोम विलोम प्राणायाम, जैसे कपालभाति वगैरह भी बताती हूँ। अगर वो अनुलोम विलोम करते समय वो बोलता है कि वन नॉस्ट्रिल क्लोज है, मतलब वहां पे फिर हमें फिर से सोचना पड़ता है कि अंदर कुछ ग्रोथ है या फिर ब्लॉक है वैसे ही सर्दी की वजह से, तो ऐसे पूछना पड़ता है। मतलब कभी कभी पेशेंट ऐसे ही मतलब अभी ही शुरू हुआ है, 15 दिन से ही हो रहा है, ऐसे के लेके आते हैं, तो हम बाकी की चीजें मतलब वहां पे रूल आउट करना पड़ता है सर मोस्टली। और यहाँ पे सर ने जैसे नवीन सर ने फना मर्म हमें सिखाया था, उसका भी बहुत अच्छा रोल आता है सर। वो मर्म का स्टिमुलेशन भी करते हैं ना, तो स्नोरिंग काफी हद तक बंद हो जाती है। जी सर। हेलो। हाँ, बहुत अच्छा बताया मैम, थैंक यू। और थैंक यू डॉक्टर, सर। हाँ थैंक यू। डॉक्टर शशि तिवारी मैम, आप कोई बोलना चाहती हैं स्नोरिंग के लिए? शशि मैम। हाँ जी सर, गुड इवनिंग सर। आज मैं किचन में काम करते भूल गई, मैंने 6:45 मैंने मोबाइल लगाया चार्जिंग में, मैंने कहा कि वो मैं लेक्चर मिस कर गई, मैं फिर से सुनूंगी बाद में। सर ऐसा तो मेरे पास स्नोरिंग के पेशेंट डायरेक्टली नहीं आए हैं, बट मेरे घर में ही प्रॉब्लम है। जैसे मेरे जो बड़े देवर हैं उनको स्नोरिंग की बहुत ज्यादा प्रॉब्लम है, सुना है। और मेरी मदर इन लॉ को भी स्नोरिंग की प्रॉब्लम है, मतलब उनके साथ कोई सोना नहीं चाहता है। और एक मेरा पेशेंट है, उनकी भी है। जैसे मैम ने कहा कि जो लोग बहुत ओबीज होते हैं, तो डबल चिन क्या हो, तो बहुत हैवी वेट है, मतलब 127 kg है वेट है, और 5'7" की हाइट होगी या 5'6" की हाइट होगी।
तो वो जब सोते हैं तो अजीब टाइप की आवाज होती है, मतलब खतरनाक सी स्नोरिंग होती है, और प्लस उनके मुंह से लार भी गिरती रहती है। तो बोला तो है मैंने कई बार इन लोग को फणा मरम वगैरह करने को और नस से करने को, लेकिन करते नहीं है पेशेंट जैसे सर। तो अभी ट्रीट तो नहीं किया है सर, लेकिन अभी मेरे दिमाग में बस 2 ही चीजें हैं, एक तो मतलब कि नस से देना और फड़ामरम को एक्टिवेट करना, और अगर प्रतिशय वगैरह की हिस्ट्री है तो उसको मतलब हैंडल करना या उसको ट्रीट करना। और उसके अलावा पता नहीं सर, आपने आज क्या क्या बताया होगा, मैं मिस हो गया सर। कोई बात नहीं, आप सुन लीजिएगा। और किसी को कुछ बताना है तो बता सकते हैं। सर ऐसे- एक चीज सर, जैसे ये जब चर्बी रहती है और नस्या दे रहे हैं तो फिर क्या हम चूर्णों की नस्या देंगे कि जैसे तेल, बुलानु तेल, षडबिंदु तेल, नस से क्योंकि वो देने से थोड़ा चर्बी के लिए। सॉफ्ट हो नहीं नहीं, अच्छा चर्बी को कुछ नहीं करता है, वो केवल ये करता है, सॉफ्ट करता है, लुब्रिकेशन करता है, स्नेहन करता है। तो क्या जैसे अनु तेल या षडबिंदु तेल में ये त्रिकट्टु या वचा मिला के दे सकते हैं क्या नस्या में? आप देने को तो दे सकते हैं, पेशेंट लेगा क्या इतना स्ट्रॉन्ग? अच्छा अच्छा ठीक। आप त्रिकटु डालेंगे तो पेशेंट चिल्लाएगा कितना। अच्छा ठीक। हाँ। और किसी को कुछ पूछना है, बताना है? डॉक्टर अर्चना मैम, आप क्या करती हैं ऐसे पेशेंट में? डॉक्टर अर्चना मैम। यस सर, वो स्लीप एपने का एक पेशेंट था, तो उसमें बहुत ज्यादा वेट गेन था, स्नोरिंग था, तो उसमें नस्य और विरेचन बस्ती किया, वेट लॉस किया, तो अच्छा रिजल्ट मिला सर। उसको कफ बहुत ज्यादा था, बस्ती में ही उसको बहुत ज्यादा वोमन हुआ, 10-12 मतलब उसको वोमिटिंग हो गया, उससे भी बहुत उसको रिलैक्स मिला सर। अच्छा ठीक है। डॉक्टर आशा मैम, आप क्या देती हैं? आशा मैम सुन पा रही हैं? आशा टंडन मैम, आप जी गुजरात सर। के डॉक्टर लोग क्या करते हैं ऐसे केस में? सर नॉर्मली तो हम उनको जो भी मतलब ऑब्स्ट्रक्शन वगैरह कुछ है कि नहीं वो चेक करते हैं। प्रतिशाय है, सर्दी खांसी क्रॉनिक है तो उसके लिए ट्रीटमेंट देना पड़ता है सर। त्रिभुवन कीर्ति रस, आरोग्यवर्धिनी, लक्ष्मी विलास रस। और मेनली इसमें थोड़ा स्लीप डिस्टरबेंस भी रहता है। ज्यादातर जिनको दीवा स्वाप वगैरह की हिस्ट्री रहती है या फिर अपना ये क्रॉनिक कॉन्स्टिपेशन भी रहता है। मैंने 1-2 पेशेंट ऐसे भी देखे, क्रॉनिक कॉन्स्टिपेशन रहता है तो उसमें भी ये स्लीप डिस्टर्ब होता है, तो उसकी वजह से भी ये स्नोरिंग की समस्या दिखती है। तो सर उसके लिए भी अभयारिष्ट है या फिर हरितकी है, इन सब का प्रयोग करना पड़ता है। जी बहुत अच्छा बताया मैम। और कोई बताना चाहता है तो बताइए। डॉक्टर शैलजा मैम कुछ बताना चाहते हैं तो बताइए, नहीं तो अभी हम सेशन बंद करते हैं। अब हम कल मिलेंगे शाम के 7 बजे और आज 8:15 बजे मिलेंगे, ठीक है? तो अभी हम सेशन बंद करते हैं। थैंक यू, प्रणाम सभी लोगों को। थैंक यू सर। थैंक यू सर, प्रणाम सर। प्रणाम।